खुदा ने कहा कि बहुत खुश हूँ, बाप का गुस्सा तो सभी जगह मशहूर था। एक मरतबा है कहा कि आपने, मेरे बेटे ने बताया, आपने मुझे गुलाम का कहा था, फिर दोहरा रहा हूँ, क्या लिख के दे दीजिए। इमाम ने लिखा। अब बेटे को बहुत ज्यादा ताज्जुब हुआ, क्या ना आपने कोई अपनी हुकूमत का मुर्रा दिखाया, ना गुस्सा दिखाया, लिखवा के पास रख लिया। का बेटा मैंने पैगंबर से खुद सुना कि रसूल खुदा ने इशारा करके कहा मेरे लिए दोनों नवासे जवाना में जन्नत के सरदार हैं। लिखवा इसलिए लिया है कि जब मैं मरूंगा तू मेरे कफन में रख देना, मैं फरिश्तों को दिखा दूंगा हसन मुश्तबा ने मुझे गुलाम कहा है।